हेलो गाइस, तो हमारे पास इंटॉक BS6 मॉडल आया था। गाड़ी एक्चुअली इसकी रहता है, जैसे कि देख सकते हैं इसके इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। अभी हम लोग इसको ओपन करेंगे और इसमें क्या प्रॉब्लम था वो दिखाएंगे इस वीडियो में। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने पूरा इसका इंजन ओपन किया और प्रॉब्लम एक्चुअली यहाँ था इसका। देख सकते हैं इसके क्रैंक से आवाज़ कर रहा था, यही आवाज़ आ रहा था ज़्यादा करके वो इंजन का। देख सकते हैं, तो हम लोग इसका रिपेयरिंग करेंगे और इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा ये। तो जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसका फाइनल इंजन का काम कर दिया। अभी इसका साउंड सुनाएंगे चालू करके। तो ये पूरा फाइनल अभी हो गया गाड़ी का काम और आवाज़ भी स्मूथ हो गया पूरा एकदम।